आइए इस वीडियो में सुनते हैं जानवरों के कुछ असली आवाज। नंबर 1, अक्सर मूवीज में आप लोगों ने देखा होगा शेर की आवाज कुछ इस तरीके से सुनाई देती है, बट दिस इज नॉट एक्चुअल वॉइस। सुनाते हैं आपको असली आवाज, उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नंबर 2, ईगल। ईगल की आवाज मूवीज में कुछ इस तरीके से सुनाई देती है, बट इन रियल लाइफ कुछ इस तरीके से सुनाई देती है।